ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्पेशली जब आप डाउन हिल जा रहे हो या स्लोप पे या किसी घाट पे नीचे उतर रहे हो और आपके पीछे हैवी गाड़ियां या फिर ट्रक्स की काफी ट्रैफिक है, क्योंकि वो गाड़ियां हैवी होती है, इसलिए डाउन हिल पे उनके ब्रेक्स जल्दी लगते नहीं। इसलिए अगर आपको आगे जाके उस एंड पे रुकना है तो वहां जाके आप ब्रेक मत दबाओ, आप अभी से ब्रेक दबाना स्टार्ट करो। धीरे धीरे अभी से थोड़ा थोड़ा ब्रेक दबाओ ताकि पीछे वाले को आइडिया आ जाए कि आपको रुकना है और वो भी ब्रेक दबाना स्टार्ट करे। बिकॉज अगर आप लास्ट मोमेंट पे आगे आके ब्रेक दबा दोगे तो उतने कम टाइम में शायद पीछे वाले को रिएक्ट करने को टाइम नहीं मिलेगा, उसका ब्रेक नहीं लगा तो सीधा आप में आके वो घुस जाएगा। ये बात हमेशा याद रखना, पीछे वाले को रुकने के लिए सफिशिएंट टाइम देना। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक कर देना और किसी के साथ शेयर कर देना ताकि उन्हें भी ये चीज समझ में आ जाए।